الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال بار المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ولا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآتِ القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطئا كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة
والصاف سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا ولا تجعل مع الله إلها آخر سے پھر ولا تجعل مع الله إلها آخر تک یہ 17 آیتیں ہیں جن کی تلاوت ہوئی اور یہ ساری آیتیں احکام ہیں اور یہ ساری آیتیں حکمتوں سے معمور ہیں اور یہ بنی اسرائیل کے سورے کی خصوصیت ہے کہ اس مقام کو اس پورے رکوع کو خداوند علی اعلی نے یہ کہہ کر کہ ہم نے تیری طرف وحی کی حکمت کے ساتھ تو اب میرے لیے دوران کلام میں یہ فرض ہو جائے گا کہ میں اس کا ترجمہ پھر پیش کروں صرف یہ چاہتا تھا کہ سلسلہ نہ ٹوٹنے پائے اور ہم اس منزل تک پہنچیں ذالک مما اوحا الیک ربک من الحکمہ یہ تیرے رب کی طرف سے وحی ہے حکمت آفرین احکام کے متعلق ولا تجعل مع اللہ الہا آخر فتلقى فی جہنم ملوما مدحورا اور سوا اللہ کے کسی اور کو معبود نہ بنانا آیت یہیں سے شروع ہوئی اور اتفاق سے اسی پر پھر ختم کیا گیا اس رکوع کو چند باتیں آج اس سلسلے میں بطور تمہید لازم ہے سب سے پہلے یہ امر ہے کہ حلال مشکلات مولا کائنات علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ان القلوب تمل کما تمل الابدان یہ انسان کے دل بھی اسی طرح سے تھک جاتے ہیں جیسے کام کرتے کرتے بدن تھکتے ہیں ارشاد فرمایا کہ جب دل تھکنے لگیں تو ارشاد فرمایا وَبْتَغُوا لَهُ تَرَائِفَ الْحِكَمْ تو ایسے موقع پر تھکے ہوئے دل کے سامنے حکمت کی باتیں بیان کرو تاکہ دل میں ایک مرتبہ خستگی دور ہو اور انسان محسوس کرے کہ اب وہ پھر کام کے قابل ہو گیا ہے
इंसान का दिल थकता है जिस तरह से कि जिस्म थकता है, इस दिल को खस्तगी से बचाने के लिए इस दिल पर हिकमत की बातों को अर्ज करना और इस दिल को हिकमत से करीब करना लाजिम है। और उसके बाद फिर ये आपका फरीजा रह जाता है कि असल हिकमत को समझें कि खुद हिकमत क्या है। हिकमत बमानाए तबाबत आजकल मरसूम व मुरवज है कि तबीब को हकीम कहते हैं। दरा हाले के हिकमत वो मकाम बुलंद है जो माकूल व मनकूल के इंतहा पर तमाम इल्म का खुलासा बनकर एक रमजियत के साथ, एक इशारियत के साथ जाहिर हो और सुनने वाला सुनकर उसको इस तरह से कबूल करे कि जैसे ये मालूम हो कि वाकयान इसकी हिफाजत लाजिम है। इसलिए हिकमत की तारीफ फलसफे में ये की गई कि हिकमत इत्कान है, अलिफ ते काफ अलिफ नून इत्कान, यानी इल्म का वो दर्जा जहां यकीन मयसर आ जाए, इत्कान है। इरशाद फरमाया कि इल्म इत्कान है और ये भी फरमाया कि हुदूद सही के साथ किसी यक के साथ, एक इशारियत के साथ जाहिर हो और सुनने वाला सुनकर उसको इस तरह से कबूल करे कि जैसे ये मालूम हो कि वाकयान इसकी हिफाजत लाजिम है। इसलिए हिकमत की तारीफ फलसफे में ये की गई कि हिकमत इत्कान है, अलिफ ते काफ अलिफ नून इत्कान, यानी इल्म का वो दर्जा जहां यकीन मयसर आ जाए, इत्कान है। इरशाद फरमाया कि इल्म इत्कान है और ये भी फरमाया कि हुदूद सही के साथ किसी शय को पहचानना हिकमत है, कि सही हदों में किसी शय को देखना हिकमत है। और इस तरह से जाहिर है कि हकीम वो है जो अशियाए आलम को उसकी अपनी हदों में देखे। हकीम वो है कि जिसके इल्म में तयक्कुन पैदा हो जाए। हकीम वो है जो तवील तजर्बात को रमजियत व इशारियत में बदल दे। हकीम वो है कि जो बहुत से फैले हुए मजामीन को इस तरह से पेश करे कि सुनने वाला कमाल तअक्कुल पर ये समझे कि अगर ये मुख्तसर सी बात याद रखी जाए तो गोया एक पूरी तफसील जहन में रह जाएगी। इसलिए हकीम कहा गया अफलातून को, अरस्तू को, सुकरात को, फाराबी को, बुअली सीना को, इसलिए नहीं कि वो तबीब थे, इसलिए नहीं कि वो इलाज अमराज जिस्मानी का किया करते थे, बल्कि इसलिए कि उन्होंने उलूम को अपने इतना यकीनी बना लिया था कि उसके आगे कोई सूरत यकीन मुमकिन नहीं थी। मगर एक अजीब बात यह है कि अफलातून को हकीम कहिए, सुकरात को हकीम कहिए, फाराबी को हकीम कहिए, अरस्तू को हकीम कहिए, तो दुनिया को एतराज नहीं है। और अगर इनसे हटकर हम दायरे मजहब में किसी को हकीम कहें
तो बे अख्तियार दुनिया ये सोचने पर मजबूर हो जाती है कि इस लफ्ज का इस्तेमाल क्यों किया गया। जाहिर है कि अगर हम इस लफ्ज को इस्तेमाल करेंगे तो अपनी तरफ से इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसलिए कि खुदावंदे अली आला के अस्मा तौफीकी हैं, यानी वो खुद अपने नामों का ऐलान करता है। वो खुद ये चाहता है कि उन नामों के जरिए उसको पुकारा जाए, तो उसने अपने आप को कहा अजीज हकीम, उसने अपने आप को कहा अलीम हकीम, उसने अपने आप को कहा हकीम खबीर। और जाहिर है कि खबर रखने वाला और हिकमत वाला, इल्म रखने वाला और हिकमत रखने वाला, गलबा रखने वाला और हिकमत रखने वाला, तो लफ्ज़ हकीम के साथ जो अल्फाज इस्तेमाल खुदावंद अली आला ने किए, उन अल्फाज पर अगर तिलावत के दौरान में गौर किया जाए तो रहमानुल हकीम नहीं कहा और रहीमुल हकीम नहीं कहा, कादिरुल हकीम नहीं कहा, अजीजुल हकीम कहा। गालिब है, हिकमत वाला है, यानी जहां गलबा है वहां हिकमत है, जहां एक मर्तबा इक्तदार उमूमी है कि उसके इक्तदार से कोई टकरा नहीं सकता, तो वहां हिकमत है। बिल्कुल इसी तरह यह हिकमत खबीर के साथ जेब देती है, जो हर चीज की खबर ले, जो हर चीज की खबर रखता हो, जो हर चीज से वाकिफ हो। अलीम और कबीर को एक जगह इस्तेमाल किया हकीम के साथ, तो इस एतबार से आपने ये देखा कि खुद खुदावंदे अली आला के सरफे लफ्ज को देखना पड़ेगा कि कुरान मजीद में लफ्ज हकीम कैसे इस्तेमाल हुआ है। सूरह जुमा गालिबन आपको याद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस्समावाति व मा फिल अर्द अल मलिकुल कुद्दूस अल अज़ीज़ अल हकीम। मलिक है, कुद्दूस है, अजीज है, हकीम है। मलिकुल हकीम नहीं है, कुद्दूस अल हकीम नहीं है, बल्कि अजीजुल हकीम है, जो गालिब है, हिकमत वाला है। और फिर ऐसा हिकमत वाला हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन मिन्हुम, वो जिसने उम्मीयीन में उन्हीं में से एक रसूल को भेजा, यतलू अलैहिम आयातिही, जो उन पर अल्लाह की आयतों की तिलावत करता है, युज़क्कीहिम उनका तज़किया करता है, वो युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा, उनको किताब का इल्म देता है, हिकमत का इल्म देता है। हकीम ने उस रसूल को भेजा जो हिकमत का इल्म दे, हकीम ने उस रसूल को भेजा जो हिकमत का इल्म दे, और आयात की तिलावत करे, और फिर युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता वइन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, अगरचे इससे पहले वो खुली गुमराही में थे, खुली गुमराही में थे। और फिर ये इल्म हिकमत का, ये तिलावत आयात फकत उन्हीं लोगों के लिए नहीं है जो नबी के दौर में है, बल्कि उन लोगों के लिए भी है कि लम्मा यलहकू बिहिम, जो अभी उनसे मुलहक नहीं हुए। और फिर इस लफ्ज को तकरार से कहा वहुवल अजीजुल हकीम, वो गालिब है, हिकमत वाला है। तो इस तरह से लफ्ज हकीम को अपनी जात से मंसूब करते हुए, इसमें हकीम को अपने लिए मखसूस करते हुए, नबी को हिकमत की तालीम देने वाला करार दिया। तो अब एक मंजिल से हम गुजर जाएं, हिकमत, हिकमत आबाई नहीं है, हिकमत नस्लन बादा नस्लिन नहीं है, हमारे लिए हिकमत इल्म है और वो तालीम पैगंबर है। यानी हिकमत जज्ब नहीं है,
हिकमत वजद नहीं है, हिकमत कैफ नहीं है, हिकमत तसव्वुफ नहीं है, हिकमत अपने आप को अपने ही अम्र पर खामोश कर लेना या दुनिया से कनारा कश हो जाना नहीं है, बल्कि हिकमत तालीम है, इल्म है। पैगंबर वो इल्म दे तो हिकमत मिले। अगर वो इल्म मिले और वो इल्म आपके पास आए तो उसको कहेंगे कि हाँ अब हिकमत मैसर है। और इस तरह से इस लफ्ज हकीम को एक मरतबा आपके हाफिजे को ताजा करूं, कहीं और भी ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ याद है आपको, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यासीन वल कुरानिल हकीम। तो यासीन और कुरान की कसम जो हकीम है, जात वाजिब हकीम है, कुरान हकीम है, कुरान हिकमत देने वाला नहीं है, कुरान हकीम है। अब इस एतबार से अगर कुरान हकीम है तो जो तालीय कुरान हो, जो तालीय कुरान हो, जो हम राह कुरान हो, जो एक कुरान की शिक हो, जो अहद सकलैन हो, नहीं तफसील को आगे बढ़ाइए, जो कुरान का वारिस हो, सुम्मा उरसनल किताब अल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादना, हमने किताब का वारिस किया उनको जिनको हमने अपने बंदों में मुस्तफा किया। तो अगर किताब हकीम है, अगर कुरान हकीम है, तो वारिस कुरान के हकीम होने में किसको शक है? अगर हम वारिस कुरान को हकीम कहें तो सुकरात व अफलातून को हकीम कहने वाले इस मंजिल पर मोतरिज न हो, घबराए नहीं, एतराज न करें और ये न कहें कि ये तो अल्लाह का नाम है। हाँ, नाम अल्लाह ही का है, लहुल अस्माउल हुस्ना, सारे नेक नाम उसी के हैं, मगर जब अपने नेक नामों को वो किसी और को अता करे, अपने इज्न से अता करे, अगर अपने को रऊफ कहे और नबी को भी रऊफ कहे, अगर अपने को रहीम कहे और नबी को भी रहीम कहे, तो ऐसे मौके पर मानना पड़ेगा कि ये नबी जो रऊफ और रहीम है वो मजहर है रऊफ और रहीम। एक दकीके की जहमत आपको, अहबाब सब खड़े हुए हैं, आप नजदीक आ जाएं, नसीम साहब आप आ जाएं। तो कुरान मजीद को जात वाजिब ने हकीम कहा है। अब इसकी तशरीह में अगर कुछ वक्त लिया जाए तो यकीनन वो वक्त कदर के काबिल होगा। अगर ये आपसे दरियाफ्त किया जाए इसकी शरह में कि कुरान किस तरह से हकीम है, वो किस तरह से हिकमत दे रहा है, वो किस तरह से हिकमत की बातें सुना रहा है, वो किस तरह से अपनी रमजियत व इशारियत को अपनी बलागत के साथ कुलूब साहिबान ईमान तक पहुंचा रहा है, इसका अंदाजा वही कर सकते हैं जिन पर ये वही रब्बानी तारी हो, तारी हो। यानी सिर्फ तिलावत से समझ में नहीं आएगा कि हकीम कैसे है, बल्कि जब तक आप उससे मुतासिर न हो, जब तक असर पिजीरी न पैदा हो, आप नहीं समझ सकते कि कुरान की हिकमत के क्या माना है।
इरशाद हुआ कुरान हकीम है या कुरान हकीम है। इसी तरह से एक मंजिल और आई जहां हकीम के साथ अजीज को इस्तेमाल किया, अजीज हकीम, जहां हकीम के साथ अलीम को इस्तेमाल किया, अलीम हकीम, जहां हकीम के साथ खबीर को इस्तेमाल किया, खबीर हकीम, वहां एक और सिफत के साथ हकीम को इस्तेमाल किया। और वो सूरह ज़ुख़रुफ़ की पहली आयत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हामीम वल किताबिल मुबीन, हमने कुरान को अरबी में नाजिल किया, लअल्लहुम तअक़िलून, और इन्नहु फी उम्मिल किताबि लदैना लअलियुन हकीम, और उम्म किताब में हमारे नजदीक अली है जो साहिब हिकमत है। ये कुरान है, अजीज के साथ हकीम है, खबीर के साथ हकीम है, अलीम के साथ हकीम है। ये चौथा मकाम है कुरान में जहां अली हकीम कहा। जाहिर है कि ये नाम खुदा का है, अगर मैं अली को हकीम कहूं तो जाहिर है खुदा की एक सिफत है और उसी सिफत के साथ याद करना है। मगर घबराने का किसी के लिए कोई मकाम नहीं है, न ये गुलू की मंजिल है, न हम नुसैरियत तक जा रहे हैं, मगर हम इसके माना पूछना चाहते हैं कि इस आयत के माना कोई वजाहत से बतलाए। इन्नहु, हाँ हाँ वो, बतहकीक के वो, यकीनी वो, इन्नहु वो है, फी उम्मिल किताब, उम्मे किताब में, लदैना हमारे नजदीक। ये हमारे नजदीक के बाद अगर खुद अपना नाम ले रहा है, तर्जमा, आपको ताज्जुब होगा, ताज्जुब होगा कि अहमदी कमेंटेटर घबरा रहा है इस आयत के तर्जमे में। अंग्रेजी में जो तर्जमा है उसमें इतनी बौखलाहट है कि वो कभी इट से शुरू करता है, कभी ही से शुरू करता है, और उसकी तशरीह करते हुए ये कहता है कि बहरहाल खुदा ने अपना आप तस्करा किया है, मगर इस तस्करे को समझाने के लिए वो लदैना की मंजिल से आहिस्तगी से गुजर जाता है, माना नहीं करना चाहता। फिर तवज्जो कीजिए, इन्नहु फी उम्मिल किताबी, और ये हकीकत है कि उम्मे किताब में, किताब में नहीं, किताब में नहीं, किताब और है, उम्मे किताब और है। किताब को शुरू किया है अलिफ लाम मीम से, उम्मे किताब है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, यहां तक के वलद्दालीन पे जब खत्म किया तो उसको दीवाचे किताब बना के उम्मुल किताब करार दिया। और उसके बाद पहले सूरे को मुसलमानों ने शुरू किया, उसके बाद पहले पारे को मुसलमानों ने शुरू किया, और ये कहा कि पहला पारा यहां से शुरू होता है, पहले पारे का जुजो नहीं है सूरे हम, पहले पारे का जुजो नहीं है सूरे हम्द। अगर कोई कहे कि कुरान 30 पारों से ज्यादा है तो कोई परेशान न हो, घबराए नहीं, सूरे हम्द अलग है। तो ये गलत नहीं, 30 पारे हैं अपनी जगह पर, वही हमारा कुरान है, मगर सूरह हम्द 30 पारों में नहीं है, सूरह हम्द अलग है। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदन लिलमुत्तकीन से पहले पारे का आगाज है। तो वो 30 पारे प्लस
مثبت سورہ حمد یہ ہے قرآن یہ ہے قرآن اس لیے اگر سورہ حمد کی 7 آیتیں ہیں تو قرآن میں ان 7 آیتوں کو تو بڑھا لیجئے تو ایسی منزل پر گفتگو یہ ہے کہ ام کتاب میں ہمارے نزدیک انہو فی ام الکتاب لدینا ہمارے نزدیک میرے پروردگار تیرے نزدیک تو تیرے نزدیک تو لدینا اور پھر ام کتاب یعنی 3 مختلف منزلیں ذہن میں آتی ہیں ایک ام کتاب ایک لدینا آپ کے نزدیک کچھ ہے وہ کیا ہے اگر آپ کے نزدیک خود آپ ہی کی ذات ہے تو اس کے لیے یہ طریقہ فکر اور یہ طریقہ بیان کیوں اختیار کیا گیا جو آج تک متشابہ بنا ہوا ہے انہو فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم ہمارے پاس ام کتاب میں علی صاحب حکمت ہے سارے آپ کے ترجمہ کرنے والوں نے کہا کہ خداوند علی اعلی نے اپنا تذکرہ کیا ہے اپنا تذکرہ کیا ہے یقیناً اسی کا تذکرہ ہے وہی قابل ذکر بھی ہے اسی کا ذکر صبح و مساء ہماری زبان پر ہے مگر جب معصوم سے پوچھا گیا اور علی ابن ابراہیم نے اپنی تفسیر میں روایت کی اپنے پدر گرامی سے اور یہ سلسلہ روایت جب صادق آل محمد تک پہنچا تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ پہلے طے کرو کہ ام الکتاب میں کیا ہے اب بحث کرو پہلے یہ طے کرو کہ ام الکتاب میں کیا ہے عالمین کے رب کا تذکرہ ہے اس کے بعد اس کی رحمانیت اور رحیمیت کا تذکرہ ہے مگر جو ام الکتاب ہے جان کتاب ہے جس پر مکلف ہے انسان جس کی تکلیف دی گئی ہے جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے وہ پورے ام الکتاب میں ایک اصطلاح ہے یہ معصوم کی تشریح ہے ایک اصطلاح ہے اور وہ ہے صراط مستقیم ارشاد فرمایا اب صراط مستقیم جس کا نام ہے وہی علی حکیم یہ ایک عجیب بات ہے صراط مستقیم جس نے اپنے آپ کو کہا جو یہ کہے انا صراط المستقیم میں صراط مستقیم تو پھر ام کتاب کی جان وہی ہے وہی ہے اور وہ حکمت والا ہے وہ حکمت والا ہے گفتگو کو طوالت سے بچاتے ہوئے صرف ایک اشارہ مقصود تھا کہ لفظ خبیر کے ساتھ صفت علیم کے ساتھ توصیف عزیز کے ساتھ حکیم کا جہاں خداوند علی اعلیٰ نے ذکر کیا وہاں ایک اور صفت کے ساتھ بھی ذکر کیا غلبہ پانے والا حکیم خبر رکھنے والا حکیم اور پھر علم رکھنے والا حکیم اور اس کے بعد بلندی والا حکیم بلندی والا حکیم صاحب علو حکیم اب اس کو اپنے دلوں میں رکھیے اور اس پہ غور کرتے جائیے غور کرتے جائیے ایک بات عرض کروں سلسلہ کلام میں اچھا ہے ان شبوں میں یہ بھی ذہن میں رہے کسی نے معصوم سے
दो मुख्तलिफ औकात में दो बातें पूछी हैं और वो दोनों बातों को मैं एक जगह जमा कर रहा हूँ। एक दिन एक शख्स उदास आया है खिदमत में मासूम के, आपने कहा क्या है? कहा कि ऐसा देख रहा हूँ, ऐसा महसूस कर रहा हूँ कि मैं खुद चाहता नहीं हूँ मगर गुनाह बढ़ते जा रहे हैं, गुनाह बढ़ते जा रहे हैं। इरशाद फरमाया तअम्मुद है, ते आइन मीम दाल, तअम्मुद है आमदन का। नहीं फरमाते रसूल, एक ऐसे माहौल में हूँ, एक ऐसे माहौल में हूँ जहाँ गुनाह बढ़ते हैं। इरशाद फरमाया घबरा नहीं, मुसलसल दुरूद पढ़ो। ये अजीब नुस्खा है, देखिए अजीब नुस्खा है, गुनाह बढ़ते जा रहे हैं, फरमाया मुसलसल दुरूद पढ़। दूसरे रावी ने एक और सवाल किया, कहा जब आपकी महफिल में हाजिर होता हूं और बसा औकात आपकी बातें समझ में नहीं आती और कुछ गुफ्तगू मेरे ताकुल से बुलंद हो जाती है तो मैं घबरा जाता हूं। इरशाद फरमाया क्या चाहता है? का समझना चाहता हूं, का दुरूद पढ़ो। मसाइल को अगर तन्हाई में समझना चाहते हो तो इस नुस्खे को याद रखो, इसलिए कि रहमत को तलब करो खजाने रहमत पर, ताकि उस खजाने रहमत से दिल तक रहमत आए। उस खजाने रहमत से आपका दिल मुतालिक हो जाए और आप रहमत को कबूल करें। तो अगर मसाइल समझ में नहीं आए तो आहिस्ता आहिस्ता, अगर मंजुमन हो और अगर खिलवत हो तो जाहिर है तन्हाई में दुरूद का विर्द रहे तो खुद ब खुद मसाइल समझ में आएंगे। देखिए समझाने का तरीका बतलाया, समझाने का तरीका बतलाया, कहा पहले उम्मे किताब को तय करो क्या है, उम्मे किताब की हकीकत क्या है, क्या चाहता है, क्या चाहता है बंदगी के लिए, क्या चाहता है? फकत ये कि सिराते मुस्तकीम पर इंसानियत रहे। कौन है सिराते मुस्तकीम? अब जो सिराते मुस्तकीम है, जो सिराते मुस्तकीम है वही इस उम्र के लिए, इस उम्र के लिए मुनासिब है कि उसको बुलंदी वाला और साहिब हिकमत समझा जाए। तो अब जब गुफ्तगू यहां तक पहुंच चुकी तो बे अख्तियार हम यह चाहते हैं कि यहीं आपको रोक कर और आगे जहमत न देते हुए अब ऐन हिकमत की तारीफ पर आए कि इल्म अखलाक में हिकमत की तारीफ क्या है। अखलाक में हिकमत की तारीफ नहीं, पहले तकसीम है कि हिकमत या नजरी है या अमली है। हिकमत नजरी वो है जहां इंसान अपनी फिक्र से, अपनी फिक्र से मसाइल तक पहुंचने की कोशिश करे और वो नजरी हिकमत उस वक्त तक हासिल नहीं हो सकती जब तक के हिकमत अमली पर पूरी तरह से काबू ना हो। हिकमत अमली तीन चार सूरतें हैं, हिकमत अमली चार खासियतें हैं, चार लवाजिम हैं हिकमत अमली के। पहले उलमाए अखलाक बयान करते हैं कि पहली चीज सफाए जहन है, हिकमत अमली के लिए सफाए जहन है, यानी जहन आईना रहे, आईना रहे, जंग न हो, यानी जहन में कोई तस्वीर आए तो तस्वीर उसी तरह से आए जो शय है, अपने ताल्लुक से न देखो, अपनी निस्बत से न देखो, अपने एतबार से न देखो। सफाए जहन है, पहले शय आई, शय की हकीकत को देखा, ये इब्तिदाए हिकमत है। रब्बना अरिना लशिया कमा हिया, परवरदिगार हमको अशिया दिखला इस तरह से जो हकीकत में शय है वो हम देख सके। ये पैगंबर खुदा की दुआ है,
कि हम अशिया को देखें उसकी हकीकत के साथ, तो पहले सफाए ज़हन, दूसरी मंजिल ज़ुका। ज़ुका यानी वो कुव्वत के इंसान मुकदमात से नताइश तक पहुंचने की कोशिश करे, इस्तिनबात करे, अपनी फिक्र में मुकदमात कायम करे और उसके बाद नतीजे तक आए, यह ज़ुका है। और उसके बाद तीसरी मंजिल हुस्न-ए-ताक़ुल वो कि जहां मुकदमात किसी नतीजे पर पहुंचे तो ऐसे मौके पर नतीजे को अख्ज़ करते हुए सोचने वाला सहवो खता से दूर हो। अगर सहो हो जाए तो नतीजा गलत होगा, या अमदन खता कर रहा है तो नतीजा गलत होगा। उसके बाद तीस आखिरी मंजिल तहफ्फुज़, कि जब सोच ले नताइज पर पहुंच जाए, हकीमाना अंदाज में हर शय नजर आए, तो फिर तहफ्फुज ऐसा हो कि जिस वक्त चाहे, जिस लम्हे पर चाहे, जिस चीज को चाहे, अपने हाफिजे से उसको इसी तरह से बाहर लाए कि जैसे बड़ी अमानत को वो पेश कर रहा है और बड़ी दियानत के साथ पेश कर रहा है। उसको कहेंगे हुस्न तहफ्फुज, हुस्न ताक़ुल, ज़ुकाए नफ्स, और पहली मंजिल के जिस पर आप गौर कर चुके हैं कि जहां इंसान सफाए ज़हन से आगे बढ़ता है। ये हिकमत के लिए चार चीजें लाजिम हैं। अब इन चार चीजों को उलमाए अखलाक के पैमाने से लेकर आलम इस्लाम की एक एक हस्ती को देखते जाइए और ये देखिए कि कहाँ सफाए ज़हन है, कहाँ ज़ुकाए नफ्स है, कहाँ हुस्न ताक़ुल है, कहाँ हुस्न तहफ़्फ़ुज़ है, और अगर कहीं न मिले तो कोई भी हकीम नहीं है। नारे देखिए, फिर एक मरतबा इन उमूर पर गौर करें। जरा सी फिक्र बुलंद हो रही है मगर मैं मजबूर हूं, इसलिए कि कुरान मजीद की जिन आयतों की तिलावत की, 17 आयतें हैं, 17 आयतों में 22 हिकमतें हैं, और हर हिकमत का तकाजा यह है कि रुको और गुफ्तगू करो और सोचो कि क्यों इन तमाम अहकाम के बाद इरशाद हुआ कि ये हिकमतें हैं जो हमने अपने बंदे पर वही की हैं। ये बनी इसराइल की खुसूसियत है या फिर सूरह लुकमान की? यह सूरह लुकमान में भी चंद हिकमतों को बयान किया और कहा वातैना लुकमान अल हिकमा, हमने लुकमान को हिकमत दी है, हमने लुकमान को हिकमत दी है। तो आपने देखा कि पैगंबर को तो इरशाद हुआ कि हमने तेरी तरफ हिकमत को वही की, पैगंबर को यह इरशाद हुआ कि युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, कि उनको किताब का इल्म देता है, हिकमत का इल्म देता है। तो लुकमान को हकीम कहने वाली दुनिया घबराएगी अगर मैं नफ्स रसूल को हकीम कहूं। रसूल हिकमत की तालीम के लिए आया है, रसूल हिकमत की तालीम के लिए आया है। युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, एक मतलब फिर रुक जाइए, किताब की तालीम तो समझ में आ रही है, इसलिए कि किताब वही है। जिब्राइल आ रहे हैं, किताब ला रहे हैं। नज़ल बिहिर रूहुल अमीन अला कल्बिक, जिब्राइल तेरे कल्ब पर आए और वही पहुंचाई। हिकमत कैसे आई, हिकमत का सोर्स क्या है? और यह इरशाद होता है कि हमने ये बातें वही की हैं, हिकमत भी वही है। यानी जबान पैगंबर की खुले तो हिकमत से खाली नहीं,
और इसीलिए इरशाद हुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वन्नज्मे इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही युहा। उस डूबते हुए और गिरते हुए सितारे की कसम, तुम्हारा साहिब और साथी गुमराह नहीं हुआ, वो कभी अपने ख्वाहिश नफ्स से बात नहीं करता, वो वही है जो हर आन उस पर नाजिल होती है। तो देखा आपने वम्मा यंतिकु अनिल हवा की कैफियत है सफाए जहन में, जुकाए नफ्स में, वो मायंतिकोनिल हवा की कैफियत है हुस्न तअक्कुल में, हुस्न तहफ्फुज में, कि अपने लगाव से कोई गुफ्तगु न हो। जाहिर है गुफ्तगु कुछ जरा सी बुलंद हो रही है, मगर आपके लिए कोई बुलंदी बुलंदी नहीं। आप सब कुछ समझ रहे हैं और समझ में नहीं आए तो यकीनन आप दुरूद पढ़ पढ़ के समझेंगे। तो अब इस मंजिल पर, अब इस मंजिल पर पहुंचकर, जाहिर है अभी हम आयात पे बहस नहीं कर रहे हैं, ये मुकदमा है कि जिस मुकदमे को समझना जरूरी है। एक ऐसा लफ्ज कुरान में आ गया, एक ऐसा लफ्ज कुरान में आ गया कि जहां दिल ये चाहता है कि इस पर काफी आप गौर करें। पैगंबर से ये कहा गया कि पैगंबर को हमने भेजा उम्मीदीन में, न जानने वालों में या मक्के के रहने वालों में, जो कुछ भी सही उम्मुल कुरा वाले को भेजा उम्मुल कुरा के रहने वालों में। और फिर यह हिदायत की कि जाओ हमारी आयतों की तिलावत करो, यतलू अलैहिम आयातही। देखिए आयात की तिलावत अलग है, यतलू अलैहिम आयातही आयात की तिलावत अलग है। एक मंजिल युज़क्कीहिम तस्किया नफ्स, दूसरी मंजिल युअल्लिमहुमुल किताब, तीसरी मंजिल वल हिक्मा, चौथी मंजिल किताब की तालीम दे, हिकमत की तालीम दे, आयात की तिलावत करे, नफ्स का तस्किया करे। जिस उम्मत की तरफ मबूस होकर आया है उस उम्मत के नफूस को पाक करे, तस्किया नफ्स करे। तो ऐसी मंजिल पर बेअख्तियार फिक्र यह देखना चाहती है कि यह हिकमत जो पैगंबर को अता हुई है, ये हिकमत जो पैगंबर को अता हुई है, ये किसी सिलसिले से आई है, ये किसी सिलसिले से आई है, जैसे कि नबुव्वत का सिलसिला है, जैसे कि रिसालत। जो पैगंबर को अता हुई है, ये हिकमत जो पैगंबर को अता हुई है, ये किसी सिलसिले से आई है, ये किसी सिलसिले से आई है, जैसे कि नबुव्वत का सिलसिला है, जैसे कि रिसालत का सिलसिला है, यह सिलसिले से आई है, या एकाएक दरमियान से यह हिकमत अता हुई। तो यकीनन आप इसको पसंद नहीं करेंगे अगर सिलसिले से नबुव्वत है, अगर सिलसिले से रिसालत है, अगर सिलसिले से किताबें आई हैं, तो हिकमत का भी सिलसिले में आना जरूरी है। और अब इस एतबार से उस आयत पर गौर कीजिए, अम यहसुदून अन्नास, क्या इंसान हसद करते रहेंगे। मेरी तकरीर का पहला जुमला, क्या इंसान हसद करते रहेंगे, अलामा आताहुमुल्लाहु मिन फजले, कि हमने उनको अपने फजल से दिया। फकत आतैना आला इब्राहीम अल किताबा वल हिकमता व आतैनाहुम मुल्कन अजीमा, हमने आले इब्राहीम को किताब दी, हिकमत दी, मुल्क अजीम दिया। नारे सलवा, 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 नार
देखिए आले इब्राहिम को किताब दी, हिकमत दी, मुल्क अजीम दिया, यकीनन जालिम को नहीं दिया। आले इब्राहिम के उस हिस्से में दिया जहां जुल्म ना आए। लायनालु अहदि ज़ालिमीन, मेरा अहद इमामत जालिम तक नहीं जाएगा। तो इस तरह से जहां जहां अहद इमामत गया, किताब आई, हिकमत आई, मुल्क अजीम आया। तो तनहा को नहीं दिया, घराने को दिया। थोड़ी देर फिक्र कीजिए ताकि आयात का तताबुक समझ में आए। नहीं, पहले लफ्ज को तय करके चलेंगे। हम यहसुदून अन्नास, क्या दुनिया हसद करेगी? पहले ही अर्ज कर रहा था, सुकरात हकीम मंजूर, अफलातून हकीम मंजूर, अरस्तू हकीम मंजूर। अब इसके अलावा किसी और को कहें नाम लेके तो कहें कि नहीं, ये तो खुदा का नाम मंजूर। क्यों, क्या बात हुई? फकत इसलिए न सफाए जहन है, न झुकाए नफ्स है, न उसने ताकुल है, न उसने तहफुल है। इसलिए कि जब तक रूई में सलाहियत न हो जलने की, आग जला नहीं सकती। जब तक कागज में सलाहियत न हो जलने की, उसको आप जला नहीं सकते। पत्थर को ले जाके आग में डाल दीजिए, वो नहीं जलेगा। तो इस कबूल करने के लिए भी सिनकियत चाहिए, कबूल करने के लिए भी एक मोहब्बत चाहिए, एक जज्ब की कैफियत चाहिए। जब हिकमत की बातें हो तो उसको वही सुने जो हिकमत से आशना भी हो। हम यहसुदून अन्नास, क्या इंसानियत हसद करेगी? हसद क्या चीज है? हसद क्या चीज है? वही हकीम जो खतीब मिंबर सलूनी है, वही तारीफ करता है सेहतुल जसद मिन किल्लतिल हसद। अगर जिस्म को सही रखना चाहते हो तो हसद कम करो। सेहतुल जसद मिन किल्लतिल हसद, अपने जिस्म को सही रखना चाहते हो और बीमारी से दूर रखना चाहते हो जिस्म को, तो हसद न करो। ये हसद के शोले जब भड़कते हैं तो फकत दुश्मन को नहीं जलाते, अरे अपने जिस्म ही को जला देते हैं। सेहतुल जसद मिन किल्लतिल हसद, तो हसद की आग बुरी है। क्या इंसानियत हसद करती रहेगी? तो ये हसद करने वाला क्या वाकई अपने दुश्मन को जला सकता है? ये हसद करने वाला क्या वाकई महसूद को नुकसान पहुंचा सकता है? महसूद समझ रहे हो, यानी जिससे हसद किया जा रहा है उसको नुकसान पहुंचा सकता है? कुछ नहीं, ये अपनी आग में जल रहा है, ये अपनी आग में जल रहा है। वहां फजाइल पे फजाइल जाहिर होते जा रहे हैं। हम यहसुदून अन्नास, आयत किस जलाल के साथ आ रही है। क्या इंसानियत हसद करेगी? अब तक कभी ये आयत इस तरह से नहीं आई है। नबुव्वतें दी हैं, जिक्र हसद नहीं आया। पूरे कुरान पर गुप्त नजर है इस वक्त। नबुव्वत दी तो ये नहीं कहा कि क्यों हसद करते हो, रिसालत दी तो ये नहीं कहा क्यों हसद करते हो, किताब अता की तो कभी ये नहीं कहा क्यों हसद करते हो। ये एक ही मकाम है कुरान में कि जहां किताब हिकमत मुल्क अजीम तीन चीजों को एक जगह करके कहा, अब भी हसद करोगे? नारे आदी, नारे आदी, नारे आदी, नारे आदी।
देखिए अब इसके बुनियाद बहुत अहम गुफ्तगु अब छिड़ रही है। बुनियाद हिकमत किताब है, हिकमत नाशियस किताब है। नून अलिफ शीन ये लफ्जों पे भी गौर किया कीजिए, अदबी बातें, यानी हिकमत नश्वो पाती है किताब से। हिकमत नाशियस किताब है, हिकमत का मबदा किताब है, इसलिए पहले किताब फकत आतैना आला इब्राहिम अल किताब, किताब के बाद हिकमत। जिसको किताब दे दे और हिकमत दे दे वहां लाजमन मुल्क अजीम आएगा, वहां लाजमन मुल्क अजीम आएगा, किसी की हुकूमत सही। किसी की हुकूमत सही, शाम के तख्त पर कोई सही, कूफे के तख्त पर कोई सही, मदीने की हुकूमत पर कोई सही, मगर जिसको किताब और हिकमत दे देते हैं वो खुद एक मुल्क अजीम का दारा होता है। इसलिए वो किसी की दुनियावी हुकूमत की परवाह नहीं करता, वो अपने मुल्क अजीम को देखता है, अपने अख्तियारात को देखता है और अपने औला बितसरुफ होने को देखता है, और ये जान रहा है कि मुझ में वो अख्तियार है जो इसमें नहीं। ये अगरचे हुकूमत रखता है मगर किसी बेटे को बाप की इब्नियत से ये खारिज नहीं कर सकता, ये किसी औरत को किसी शौहर की ज़ौजियत से खारिज नहीं कर सकता, मगर मैं कर सकता हूँ। औला बितसरुफ है, औला बितसरुफ है, औला बितसरुफ को ये अख्तियार है कि किसी आदमी को देख के ये कहे कि उसका बेटा अगर साथ हो तो कहे ये तुम्हारा बेटा नहीं है, तो अगर औला ये कह दे नहीं है तो नहीं है। वो इब्नियत से खारिज हुआ, वो उबुव्वत से खारिज हुआ। मेरे इस्तेलाहात को देखिए, वो इब्नियत से गया, वो उबुव्वत से गया। दो भाइयों को देख के कहे ये तेरा भाई नहीं है, वो उखुव्वत से खारिज हुआ। किसी औरत को देख कर कहे ये तेरी बीवी नहीं है, वो ज़ौजियत से खारिज हुआ। यही वो मंजिल थी कि पैगंबर ने ये नहीं कहा था कि मैं अल्लाह का खलीफा हूं और ये मेरा खलीफा है, इसलिए कि रसूल जान रहे थे कि खलीफा का लफ्ज़ मुहीत नहीं है। पैगंबर ने यह नहीं कहा कि मैं अल्लाह की तरफ से हाकिम हूं, ये मेरी तरफ से हाकिम है। पैगंबर ने कहा मैं जिसका मौला हूं। यानी इस मंजिल पर जिसको औला बितसरुफ बनाया, वो ये कह के बनाया कि अगर दुनिया मुबारकबाद देती है तो कबूल करो, और अगर न देती है तो परेशान भी ना हो, इसलिए कि वो लफ्ज दे रहा हूं जो फकत तुम्हारे ही नाम के साथ कयामत तक जाएगा। अब कोई अब्दुल मलिक को मौला नहीं कहेगा, कोई मरवान को मौला नहीं कहेगा, कोई बनी उमैया की औलाद को मौला नहीं कहेगा, अब जो कोई कहेगा अली मौला। देखा ये लफ्जों का खालिक, ये लफ्जों का वजा करने वाला, ये लफ्जों की हकीकत को जानने वाला,
ये अशिया को अपने सही मकाम पर देखने वाला ये जान रहा था कि इसके लिए एक ऐसे लफ्ज को इस्तेमाल करूंगा कि कयामत तक इसके अलावा कोई ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं करेगा, और अगर वो लफ्ज उसके साथ इस्तेमाल होगा तो दुनिया ना कुछ कह सकेगी, ना हसद कर सकेगी, ना कुछ जबान पर ला सकेगी। दुनिया को भी मजबूरन यही कहना पड़ेगा कि ये मौला है और ये मौला बनने के लिए था। मौलाइयत इसकी साबित है। रसूल ने कहा ये मौलाइयत का राज रसूल का वो अली ही को मालूम है, किसी और को नहीं मालूम है। अगर ये औला बितसरुफ का राज बनी उमैया को मालूम हो जाता, कितनी जमीनें हट जाती, कितनी लड़कियां खत्म हो जाती, कितनी औलाद इब्नियत से खारिज हो जाती, किस किस का घर लुट जाता। मगर बादशाहों को इसकी इजाजत न थी आलम तकवीन से। आलम तकवीन से इसकी इजाजत न थी कि वो अपने को औला बितसरुफ समझें, इसलिए कि काजी उल कुजात मौजूद है, फतवे देने वाला मौजूद है, मकातिब फिक्ह के लाने वाले मौजूद हैं। वो इजाजत नहीं देंगे कि किसी की बुलूबत को छीन ले, किसी की उबूबत को छीन ले, किसी की जौजियत को छीन ले, किसी की उकूबत को छीन, किसी की मिल्कियत को छीन ले। ये एक ही के लिए, एक ही के लिए जो हर दौर में एक ही होता है। आइए जहमत तो दी आपको, मगर अच्छा है कि एक मर्तबा आईने की तरह आप पर ये उन्वान पूरी तरह मुनअकिस हो जाए और मुनक्कश भी हो जाए, और आप समझ लें कि हकीकत हिकमत क्या है। फ़क़द आतैना आल इब्राहीम अल-किताबा वल-हिकमता व आतैनाहुम मुल्कन अज़ीमा। हमने आल इब्राहीम को किताब दी, हिकमत दी, मुल्क अज़ीम दिया, मुल्क अज़ीम दिया। किताब मबदाए हिकमत है, किताब और हिकमत मबदाए मुल्क अज़ीम है, मबदाए मुल्क अज़ीम है। मुल्क अज़ीम जोग्राफी हुदूद का नाम नहीं है। मुल्क अज़ीम ये मशरिक ये मगरिब ये शुमाल ये जनूब, इधर पहाड़ ये दरिया, इसको मुल्क अज़ीम नहीं कहते। मुल्क अज़ीम के माना वो के नाम आए कहीं, नाम आए किसी जगह, चाइना में हो, रशिया में हो, अमेरिका में हो, ईरान में हो, अरब में हो, नाम आए गर्दन झुके मुल्क अजीम। इसीलिए कहा कि मुल्क अजीम हमारी इताअत का नाम, हमारी इताअत का नाम है। जो हमारी इताअत करे हमारे मुल्क में है। कितना जी, जो हमारी इताअत करे हमारे मुल्क में है, जो हमारी इताअत ना करे वो हमारे मुल्क से खारिज है, उसको देश निकाला दे दिया जाता है कि जाओ जाओ, तुम्हारा काम इस मुल्क में नहीं है। फ़क़द आतैना आल इब्राहीम अल-किताबा वल-हिकमता व आतैनाहुम मुल्कन अज़ीमा। हमने आल इब्राहीम को किताब दी, हिकमत दी, मुल्क अज़ीम दिया। तो अब इस मुल्क अज़ीम के साथ, इस मुल्क अज़ीम के साथ आल इब्राहीम आगे बढ़ रहे हैं। अजीब बात यह है, अजीब बात यह है कि हम भी सबन मरियम के लिए कहा सबन मरियम उसको अलई का वाला वालिदतक इस अय्यब तो कभी रूहिल कुदुस तुकल्लमुन्ना फिल महद व कहला व इस अल्लम तो कल किताबा वल हिकमता व तौराता वल इंजील। ऐ मरियम के बेटे उस वक्त को याद करो जबकि हमारी ताईदा तुम पर और तुम्हारी वालदा ग्रामी पर थी। तुम जब बचपने में गोया थे, तुम जब अपने आप को मजबूर समझ रहे थे, हमने तुम्हारी मदद की, रूह कुदुस से ताईद की, किताब की, हिकमत की, हमने तालीम दी।
تکلم الناس فی المهد و کہلا وہ علم تو کل کتابا والحکمتا والتوراتا والانجیل, ہم نے کتاب کی تعلیم دی, حکمت کی تعلیم دی, تورات کی تعلیم دی, انجیل. عیسیٰ صاحب حکمت ہے, عیسیٰ صاحب حکمت, آل ابراہیم میں حکمت آئی ہے, اولاد اسماعیل میں بھی حکمت ہے, اولاد اسحاق میں بھی حکمت ہے, اور اس طرح سے اولاد اسماعیل میں یہ سلسلہ حکمت باقی ہے یہاں تک کے, یہاں تک کے وہ وقت آیا, وہ دور آیا کہ ظہور خاتم ہو. ظہور خاتم ہو تو دیکھنا یہ ہے کہ حکمت لے کر آنے والا کیا اس گھرانے میں آ سکتا ہے جہاں صفائے ذہن نہ ہو, جہاں حسن تعقل نہ ہو, جہاں حسن تحفظ نہ ہو, جہاں زکائے نفس نہ ہو, کیا ایسے میں حکمت کو لے کر وہ آئے گا؟ آل ابراہیم میں آ رہا ہے, آل ابراہیم میں آ رہا ہے, تو غور کرنا پڑے گا پہلے ہاشم پر, غور کرنا پڑے گا پھر عبد المطلب پر, غور کرنا پڑے گا پھر عبد اللہ پر, غور کرنا پڑے گا پھر ابو طالب پر, اور اس کے بعد پھر غور کرنا پڑے گا اس آنے والے پر جو اس قوم میں آیا. دیکھیے میں نے ایک جملہ چھیڑ دیا اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ مجھے پھر یہ خیال ہو رہا ہے کہ کہیں آپ کو زحمت نہ ہو جائے, میں دو چار دقیقوں میں تقریب کو ختم کروں گا. اس گھرانے میں آیا جہاں حکمت ہی حکمت ہے. اب مجھے یہ ثابت کرنا ہے, مجھے یہ ثابت کرنا ہے. پہلی آیت تو یہ ثابت ہے کہ آل ابراہیم میں حکمت ہے. اب دوسرے جیسے جیسے قرآن آتا چلا یہ آخری منزل, تو کافروں نے کہا ان ہوا الا افکن افتراہ, یہ ایک بہتان ہے اللہ پر, یہ ایک بہتان تراشا گیا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے کتاب آئی ہے, وہ کتاب جو حکیم ہو. تھوڑی سی توجہ, ان ہوا الا افکن افتراہ, یہ ایک بہتان تراشا ہے اس آنے والے نے کہ اللہ نے بھیجی ہے کتاب, اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے. غلط, یہ بہتان ہے. وہ آنہ علیہ قوم آقرون, اس کے ساتھ ایک قوم ہے جو اس کی مدد کیے جا رہی ہے. وہ آنہ علیہ قوم آقرون, ایک قوم ہے جو اس کی مدد کر رہی ہے, اور وہ قوم یہ ہے, وہ قوم یہ ہے کہ وہ راتوں کو وہ قوم اس کے سامنے واقعات کو گزشتہ زمانے کے پڑھتی ہے اور الفاظ کو وضع کرتی ہے, اور اس کے بعد وہ صبح کو وحی بنا کر ہمارے سامنے پیش کرتا ہے. یہ سورہ فرقان کی تفصیل ہے, ابھی میں آئے تو ارشاد ہوا کہ ان ہوا الا افکن افتراہ وعاونہ علیہ قوم آخرون, یہ قوم ہے جو اس کی مدد کر رہی ہے. وہ قالو ان ہوا الا اساطیر الاولین اکتتبہا, یہ پرانے زمانے کے قصے ہیں جو اس قوم نے لکھ رکھے ہیں. فہیا تتلا علیہ, وہ قصے اس کے سامنے پڑھے جاتے ہیں. اساطیر الاولین اکتتبہا فہیا تملا علیہ,
बुकरतम वो असीला, सुबह शाम की तन्हाई में घर वाले उसको पढ़ पढ़ के सुनाते हैं। जब ये कुरान हमको सुनाता है, ये पूरे अरब ने आवाज उठाई उस कुरान के मुतालिक जो हकीम है कि ये इसकी तरफ से नहीं है, इसकी कौम की तरफ से है। इत्तेफाक से वही अरब फिर मुसलमान हो गए। वो अरब फिर मुसलमान हो गए। और अब मुसलमान होने के बाद अब ये तो नहीं कह सके कि कोई कौम इसकी मदद कर रही है। अब उनको तो यह कहने को मौका मिला, हम यह सुदून अन्नास अलामाता हमुल्लाह मिन फजले, कहां आपकी मदद की, आपकी हिफाजत की, मगर वो ईमान नहीं लाए। अब ये कहने लगे। और इसके बाद अमीरुल मोमिनीन अपने खुतबे में इरशाद फरमाते हैं, वह इन्नी लमिन कौमिन, मेरा ताल्लुक उस कौम से है। ये अली की कौम देखिए, अब मैं अली की कौम का तस्करा करते हुए किन अफराद को ढूंढूं, कहां से अफराद लाऊं ताकि वो मेयार कायम हो। इन्नी लमिन कौमिन, मेरा ताल्लुक उस कौम से है, लाता खुदहुम फिल्लाह लौमत लाइम, कि अल्लाह की राह में जिनको मलामत करने वालों की मलामत डरा न सके। इंशाअल्लाह कल खुदावंद वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का हमको कामिल ईमान, खुदावंद वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का मम्लिकत पाकिस्तान की हिफाजत तौजील फरमाओ। अऊज़ु बिल्लाह।